पूरा सुनना, अपनी हंसी रोक नहीं पाओगे। सच बता रहा हूं, एक शराबी मर के स्वर्ग पहुंचा। काफी घूमने के बाद उसे यमराज मिले। उसने पूछा, मैं इतना बड़ा शराबी, सारा दिन नशे में टुन्न, मुझे स्वर्ग कैसे मिला प्रभु? आगे सुनने से पहले आपको 3 दिन में किसी से पैसे मिलेंगे, अगर आपने अगले 3 सेकंड में लाइक किया और चैनल को सब्सक्राइब किया। 2, 1, go! तो यमराज, गेस, वो जो तू बिना अन्न खाए दारू के साथ केवल सलाद खा के सो जाता था, टेक्निकली उसे उपवास में काउंट कर लिया गया है।